आखिर इस आदमी को भारत का स्टील मैन क्यों कहते हैं? अभी जिस पहलवान को आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, उनका नाम अमनदीप सिंह है, जो पंजाब के कुरुक्षेत्र के रहने वाले हैं। इन्होंने कई वर्षों के कठोर परिश्रम से अपने शरीर को लोहे से भी अधिक मजबूत बना लिया है। इसका अंदाजा आप इस क्लिप को देखकर लगा सकते हैं, जिसमें वो अपने शरीर पर हथौड़ों से वार करवा रहे हैं। लेकिन ये तो कुछ भी नहीं, कई बार तो ये खुद जमीन पर लेटकर अपने ऊपर भारी वाहन तक चढ़वा लेते हैं। और हैरानी की बात ये है, इतना वजन उठाने के बाद भी उन्हें खरोंच तक नहीं आती। अपनी इसी असाधारण शारीरिक शक्ति और साहसिक कारनामों की वजह से उन्होंने अब तक 50 से अधिक विश्व रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं और इसी के चलते उन्हें आज द स्टील मैन ऑफ इंडिया का भी खिताब मिला है।